मिलाद मनाने से कुछ नहीं होता आका की विलादत मनाने से कुछ नहीं होता अल्लाह अल्लाह करे मस्जिदों में बैठे हम भी ये कहते अब होता क्या है हजरत के अगर महफिल मिलाद मना लिया, है महफिल मिलाद करवा लिया, तो सबसे पहली हमारी जो है ना कोशिश ये होती है कि महफिल मिलाद पे हमने ना वो बंदा बुलाना है जो हमारी तबीयत की तरह जो बोले भी हमारी मर्जी से दीन भी हमारी मर्ज़ी का सुनाए और आका की विलादत भी हमारी मर्जी की सुनाए गुजरती ये तो मिलाद नहीं है अब मुहर्रम सफ़र और ये रबी अव्वल नौ दिन गुजर चुके दस दिन कितने दिन हुए सत्तर दिन कम अज़ कम अब मुहर्रम भी हमने सुन ली उसके बाद सफ़र में वलियों की शानें भी हमने सुन लीं रबी का मगीना चढ़ा आका करी सलात व सलाम की शान भी हम सुन रहे हैं तो यार ये कैसा ज़िक्र है आहले बैद का जिक्र भी हमने सुन लिया इमाम हुसैन अली मकाम का जिक्र भी सुन लिया अलिया की शान भी हमने सुन ली आका करी मरेगी सलात वाम की शान और अजमत भी हमने सुन ली जिकर हमने खूब किया लेकिन ये कैसा जिक्र है हज़रत जो अभी तक तुझे मसल तक नहीं लेके आ सका ये कैसा जिक्र है जो अभी तक तेरा ज़ाहरी हुलिया तब्दील नहीं कर सका ये कैसा जिक्र किया तूने जो तेरा अंदर भी पाक नहीं कर सका ये कैसा तूने जिक्र किया हज़रत के तेरा जिक्र करना ख़त्म हो गया और उसके बाद वही ड्रामे हज़रत वही खराबियाँ हैं वही एक दूसरे के साथ लड़ाई झगड़े हैं वही मारा मारी वही धोखाधकी है वही झूठ बोलना है वही मिलावट करना है यार जिक्र हुसैन भी सुन लिया वलियों की शान भी सुन ली आका मले हुई सलात व सलाम की विलादत भी सुन ली और अभी तक तेरी दुकान में जो चीज़ बिकती है उसमें मिलावट हो रही क्यों यार वजह क्या गया? ये है वजह यह है कि हम आका मले सलात व सलाम का जिक्र सुनते हैं अपनी मर्जी का जहाँ पर हमारे नफ्स को हाज मिले जहाँ पर हमारे नफ्स को तकवीत मिले आह अल्लाह जी मज़ा आ गया जी आज शान सुन के कुछ पल्ले भी पड़ा, नहीं हज़रत जी पल्ले कुछ नहीं पड़ा, लेकिन मज़ा बहुत आया तो हज़रत ये महफिल मिलाद नहीं नहीं घर की छत पे झंडा लगा लिया तूने लाइटिंग तूने कर ली है गलियों को जगमगा दिया तूने रोशनी इतना कर दी कि रात भी दिन लगने लग गया तेरे दिल की दुनिया रोशन क्यों नहीं हो? दस झंडे तो घर की छत पे लगाता है तो यार एक झंडा दिल पे भी लगा ले। हैं जी? इश्क के दावे करते हो हजरत और जाते गैरों के पीछे है जी इश्क के दावे इधर और जाना गैरों के पीछे हजरत जी ये तो फिर इश्क नाना हुआ सिवाय नारे से काम तो नहीं चलेगा ये तो धोखा है ना अपने मन में डूब के बाजा सुराग ज़िंदगी अपने मन में डूब के बाजा सुराग जिंदगी तो मेला नहीं बनता ना बन कम से कम अपना तो बन तो साहिब अगर किसी के साथ आपने भलाई नहीं करनी तो ना करो कम से कम अपने साथ तो भलाई करो यार मिलाद भी मना रहे हो लंगर भी खा रहे हो ज़िक्र भी सुन रहे हो खुद को तब्दील क्यों नहीं करते यार क्यों ना एक मील दूर से आ रहा हो एक बंदा और सामने देखने वाला कहे अल्लाह ये देखो ये आका का दीवाना आ रहा है ये देखो ये आका का परवाना आ रहा है ये सुन्नत मुस्तफ़ा का पैकर आ रहा है ये वो बंदा आ रहा है जिसने आका करीब ने सलात व सलाम की सुन्नत को सिर्फ़ ज़िंदा नहीं बल्कि उसको अपने ऊपर चलाया भी है अपनाया भी है और करके भी दिखाया है तो हजरत की ये ना हो कि रात सारी महफिल करवानी है सुबह की नमाज बिस्तर में पढ़नी है अरे जी महफिलें सारी सारी रात हो और मस्जिदें हमारी बहरा हो आका करी वाले ही सलात व सलाम तो हक और बादल के दरमियान फैसला करने आए थे नूर रोशनी बखेरता है अगर उस नूर का जिक्र करें तो हमें भी तो कुछ मिलना चाहिए खराबी क्यों है क्यों नहीं हमें बरकत मिल रही वजह यह है कि हम जिक्र जिस तरह होना चाहिए उस तरह नहीं करते तो साहिब इतना खर्चा कर लिया इतना मालो दौलत लुटा लिया है सब कुछ कर लिया है और फिर हजरत जी ऐसे ना जी कपड़ा ले ऊपर कंधे पे डाल के बैठ जाना जी तस्वीर फेरते जाना जी हैं टांग पे टांग चढ़ा के बैठ देना जी मैंने यहाँ का करीब सलाद व सलाम का मिलाद करवाया और मैंने इतना लाख लगा दिया है और मेरी बख्शिश हो गई ना हज़रत ऐसे नहीं बख्शिश होती इस तरह नहीं है कि महफिल मिलाद करवा ली साल बाद बाज़ी फिर हमें आशिक मुस्तफ़ा का टैग मिल गया ना हजरत अगर इतना बड़ा नाम मिला है और आका करी मरे की सलात व सलाम की उम्मत में होने का शर्फ मिला है तो फिर ये ना ना करें कि आका करी मरे की सलात व सलाम का दिन दुखा नहीं पैर कल अगर आका करी मरे की सलात व सलाम से हमारी मुलाकात होती है हम उनके सामने हम खड़े होते हैं और आका करी मरे की सलात व सलाम पूछ लें हाँ भी बता दावे तो बड़े बड़े करता था जाता गैरों के पीछे था दावे तो तूने बड़े बड़े किए गए ज़रा दिखा तो सही तेरे अंदर है क्या भैया हया की आवाज़ से कानों में पड़ती थी वो तुझे तो समझ नहीं आई मस्जिद में हर रोज़ पाँच बार बुलाया जाता उधर नहीं आया सिर्फ महफिल मिलाद करवाने से काम हो गया